मेरा नाम महेश चौधरी है, वी स्टार का वॉरियर्स हूँ भीनमाल से। और आज हम मिलने के लिए आए। हमारे पास में बागुड़ा के पास में एक तिलोड़ा गांव है, जहाँ पर कालाराम जी राणा रहते हैं, जिनको पिछले कई टाइम से एलर्जी की तकलीफ़ थी, एलर्जी अस्थमा की। और हमने किसी के माध्यम से मुलाकात हुई थी और उनको अपने वी स्टार के प्रोडक्ट दिए थे, आयुर्वेदिक काढ़ा। समथिंग 2 महीना उन्होंने यूज़ किया है, आज तीसरे महीने की प्रोडक्ट देने के लिए आए थे और उनको काफ़ी प्रॉब्लम थी। तो एक बार हम इनसे रूबरू होते हैं। आप नाम क्या बात है? कर लो। कालू कालूराम जी, कालू जी क्या तकलीफ थी आपको? मारी तकलीफ है हाँ सर तो हाँ, और हारी तकलीफ है। मैं दवा ली थी अपने फोकार आई हूँ। अच्छा, पहले कहीं हॉस्पिटल दिखाया था आपने? हाँ पहले कहीं दवा खाने दिखाया था आपने और दवाई ली थी कैसे? हाँ कितने टाइम दवा खाई थी? पहली तो धक्का दी लाव तो थी हाँ, इधर हम पाई लाई थी भगो अपने गड़ा थी अटे हुई या देर आवता अच्छा। जते नवरे आवती और देर आवता कितने समय से तकलीफ थी आपको? ओने मैं दवा वेती जेड़े फुकारो रहतो तो गोली हम वे ने पछे बीजे दिन तो पाछो तू जीवे हाँ, कितने टाइम से प्रॉब्लम थी? कितना समय हुआ था आपको तकलीफ हुए? हैं तकलीफ कितने साल से थी आपको? तकलीफ तो आ है मन 1.5 साल हुई डेढ़ 2 साल थी। अच्छा, 2 साल मन थे 2 साल थी। अब अपनी दवाई लेने से कितना आराम होता आपको? पहली दवाई ली थी के हाँ जरे तो 15 दिन एकदम वो आराम हाँ 15 दिन बाद पास एक महीना दी थी थी हाँ 15 दिन बाद पास थोड़ी तकलीफ हुई हाँ, हुए बाद मैं थाने की तू फोन में तकलीफ हुई है सही है, तो के थारा को खाना में आई हुई है तकलीफ है नहीं तो कोई तकलीफ है सही है। नहीं हाँ तेरे पास आई हमारा फुकारो हाँ, फुकार आई बाद 20 बारी दवा मंगाई मैं ले जाओ अच्छा 20 बारी दवा आई हाँ जरे मैंने दवा दी थी हमारे एकदम फुकार आई रड़ी दे हमें वो हालों गणोई हाँ। हमें हाँ पहला सर तो जी हाँ नहीं सर तो हमें रेडी रहे थे पहला कोई काम वगैरह? अच्छा, पहले कोई काम वगैरह नहीं कर पाते थे, श्वास चढ़ता? वो अच्छा, श्वास। अब बिल्कुल ठीक है। बाकी अभी बहुत आराम है सर को और अभी खुश भी है, काम वगैरह सब करते हैं, कहीं आते जाते भी हैं। पहले कहीं आते जाते नहीं थे, जब भी थोड़ा चलते तो श्वास चढ़ता था और घर पे ही रहते थे। ठीक है, थैंक यू। थैंक यू।